हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। पारिक लाइफ में आपका स्वागत है। आज फ्रेंड्स मैं आपको DIY लूफो बनाना बताऊंगी। जैसे कि मेरे पास एक मार्केट का लूफो है, देखिए इसकी क्या हालत हो गई है। इसको मैंने फ्रेंड्स 250 रुपीज़ का ख़रीदा था और ये इसका हैंडल बहुत प्यारा था, दैट्स वाई आई बॉट इट। मैंने इसको ख़रीदा था, बट ये 2 and 3 यूजेस के बाद मतलब जो 2-3 बार मैंने इसको यूज़ में लिया और ये ऐसे ओपन हो गया। ये इजीली पूरा ऐसे खुल जाता है और अगर आप चाहे तो वापस इसको टाई करो, जब इसको आप यूज़ में लेते हो अपनी बॉडी स्क्रब के लिए, फिर ये ओपन हो जाता है। तो मुझे ये अच्छा नहीं लगा और ये अपने 250 रुपीज़ मैंने वेस्ट किए। तो आज मैं आपको DIY लूफो बनाना बताऊंगी और वो भी मेरा जो मेन मोटिव होता है वेस्ट में से बेस्ट निकाल के बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट बनाने का। तो चलिए अब हम DIY लूफो बनाना देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे होंगे कि मैंने एक पॉली बैग हाथ में ले रखा है, जो आजकल जनरली हम जब कपड़े वगैरह लेने जाते हैं या कोई भी आइटम, क्योंकि ना पॉलीथीन तो बंद हो गया है तो उसमें ये हमको दिया जाता है, तो ये हमारे पास खूब सारी इकट्ठी हो जाती है। तो अब हम इसका क्या करें ये सोचते हैं। तो हम इसका बहुत सिंपल सा एक ट्रिक मैं आपको बताती हूँ कि इसका हम इसका DIY लूफो बनाएंगे। चलो मैं अपनी सीज़र ले आती हूँ, फिर आती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं सीज़र ले आई हूँ। मैं जनरली अपने क्राफ्ट के लिए ऐसी वाली सीज़र ही यूज़ में लेती हूँ जो ख़राब नहीं होती है तो ज़्यादा पेन नहीं होता। इसको हम क्या करेंगे, इसका जो ये वाला पोर्शन है इसको हम कट करके निकाल देंगे। ये देखिए निकाल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसके इस तरह से डबल फोल्ड किया और फिर हमने एक फोल्ड और कर दिया, तो हमें इतनी चौड़ी स्ट्रिप चाहिए। ठीक है, तो हमने इसको जो डबल किया है इसको हम जल्दी से ऐसे कट कर लेंगे तो इजी वे में निकल जाएगी। हमें एक एक स्ट्रिप निकालने की ज़रूरत नहीं है। और ये फ्रेंड्स, ये पॉली बैग मुझे इतना अच्छा लगता है कि इसके मैंने 2-3 यूजेस लिए हुए हैं। एक यूजेस मैं और बताऊंगी अभी आगे आपको। और मैंने इसके फ्लावर भी बनाए हैं, जो हम ऑर्गेंडी के या जो कॉटन फ्लावर्स बनाते हैं ना, जब मोड़ के ऐसे कुछ, वो भी बना रखे हैं। तो ये मैंने स्ट्रिप्स निकाल ली है ऐसे। इसकी भी निकाल लेती हूँ क्योंकि ये जॉइंट पार्ट आया है, इसकी भी निकाल लेते हैं। ये फर्स्ट टाइम में तो आपको थोड़ा सा टाइट फील, यानी कड़क जो बोलते हैं वैसा आएगा। उसके बाद ये 1 वॉश में अच्छे से स्मूथ हो जाएगा, तो उससे फिर आपको ये दिक्कत नहीं देगा। अब देखिए मैंने इसकी इतनी लंबी लंबी स्ट्रिप्स या पट्टी जो भी आप बोल सकते हैं वो निकाल लेंगे। 2 ऐसे ही इसकी निकलेगी, 3 इसमें एक पार्ट जुड़ा हुआ है तो वो भी मैं निकाल लेती हूँ। ये इजी वे में फट भी जाता है फ्रेंड्स। थ्री एंड लास्ट, 4। और जो किनोरी पार्ट है इसको हम कट करके निकाल देंगे। ताकि ये अनइवन सा जो है इवन हो जाए और लुक अच्छा है। कोई भी हम चीज़ वेस्ट में से बेस्ट निकालते हैं तो उसमें से हमको बस यही ध्यान रखना है कि वो चीज़ लगे ना कि हमने उसको वेस्ट में से ही बनाया है, अच्छा दिखे। ठीक है, अब देखिए ये बन गया है स्ट्रिप्स। अब कुछ नहीं करना है आपको, इनको ऐसे डबल फोल्ड करना है, ऐसे डबल फोल्ड करना है, फिर इसको ऐसे फोल्ड करना और यहाँ से इसको अच्छे से, आपके पास कोई वेस्ट डोरी हो, वैसे तो बहुत वेस्ट निकलता है अपने घर में जितना हम इमेजिन भी नहीं करते,
जैसे राखी वगैरह होती तो राखी की डोरी वगैरह होती, मेरे पास ये कॉटन का ये डोरी है तो मैं इसको लगाऊंगी। नहीं तो मैं अपने पुराने वाले जो लूफो है, अब ये डियर मेरे कोई काम नहीं आएगा। वैसे मैं अगर चाहूँ तो मैं इसके अंदर इसको ये पूरा निकाल के इसको फिट कर सकती हूँ, पर फिर इसका वही मैटर रहेगा कि बार बार मैं यहाँ से लूज़ होगा और ये निकल जाएगा। तो आप मैं चाहूँ तो इसको इस वाले पार्ट को भी यूज़ में ले सकती हूँ, पर इसको मैं बाद में फिर कभी यूज़ में लूँगी जब मुझे कुछ नया आइडिया आएगा इसको लेके। अभी फ़िलहाल मैं अपने पास जो कॉटन डोरी है इसको यूज़ में ले लेती हूँ। तो इसको हम पहले बांध लेंगे फिर कट करेंगे। इसको आप ऐसे पंखा बनाते हैं वैसे ऊपर नीचे अप एंड डाउन ऐसे करके थोड़ा लंबा लेंगे फ्रेंड्स, ताकि इसको गिठान बांधने के बाद ये इतना रहे ताकि हम हैंग करने में थोड़ा सही रहे। इसको अच्छे से टाइट बांध के और फिर इसकी जो ये वाली जो लेयर्स थी जो जॉइंट वाली है उसको हम कट कर लेंगे। ये थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा फ्रेंड्स, इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी, क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि इसका एक एक स्टेप आपको क्लियर दिखाऊं। मुझे एक्चुअल में DIY करना बहुत पसंद है, बचपन से आदत है मेरी। मेरे घर में कुछ भी अगर वेस्ट निकल रहा हो तो मैं उसको फेंकने नहीं देती हूँ। मेरी मम्मी मुझसे बहुत परेशान थी कि तू कुछ इतना कचरा इकट्ठा करके रख लेती। मेरी अलमीरा में तो मेरे सामान कम होते थे, ये वेस्ट मटेरियल ज़्यादा मिलते थे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको टाई कर लिया है, यानी बांध लिया है, और ये बहुत अच्छा सा आपका DIY लूफो रेडी हो गया है। मैंने इसको यहाँ पे नॉट लगा दिया है ताकि ये आप जब इसको यूज़ में लेने के बाद अच्छे से इसका पानी सूख जाए, यानी सूख जाए, तब इसको आप हैंग कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छे से आपकी बॉडी पे रब करने के लिए अच्छे से रेडी हो गया। देख लीजिए फ्रेंड्स, जब तक आप मेरे DIYs को या मेरे ट्रिक्स को अपने आप अप्लाई नहीं करेंगे या बना के नहीं देखेंगे, तब तक कुछ भी समझ में नहीं आएगा। थोड़ा सा छोटा सा सिंपल सा ट्रिक और घर से ही हम बहुत कुछ निकाल सकते हैं। जैसे देखिए, अब मैं आपको सेकंड चीज़ दिखाऊंगी जो उसी पॉलीथीन से हम बनाएंगे। वो है हमारे किचन के अंदर हम आजकल जो मॉप यूज़ में लेते हैं, तो वो उसके लिए बहुत मार्केट में वो मिलता है, कॉस्टली आता है वो। मेरे घर में ये 3-4 साल से मैं यूज़ में ले रही हूँ। इवन मेरी मदर इन लॉ हाउस में और मेरे मदर हाउस में, दोनों जगह। कुछ नहीं करना है, जो ऐसी वाली पॉली बैग आती है ना, उसका मैंने ऊपर वाला पार्ट आपके सामने भी काट के निकाला है। ये निकाला है। इसमें क्या करना है आपको, ये पोंचे का साइज़ मुझे बेटर लगता है, आप चाहे तो छोटा भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें आप यहाँ से इसको अंदर के साइड में ऐसे फोल्ड कर देंगे, फोल्ड करके स्टिचिंग कर लो। ऐसे स्टिच करने के बाद ये आपको ऐसे स्क्वायर लुक देगा। और बिलीव मी फ्रेंड्स, ये इतना अच्छा है कि आप इसको जब अपनी किचन से साफ़ करेंगे, और कितना भी ऑयल हो, कितना भी ऑयल, जैसे भी कभी कभी हमारे किचन पे प्लेटफॉर्म पे ऑयल, घी और कुछ जैसे अचार के डब्बे वगैरह होते, तो उनके जो निशान होते हैं उसको साफ़ करने के बाद चिपचिपा सा हो जाता है। तो उससे हमें बहुत रगड़ के निकालना पड़ता है हमारे पोंछे में से। तो आप इसको क्या करेंगे कि जब इसको अच्छे से ऐसे वाइप करने के बाद सिंपल से एक बार साबुन लगा के ऐसे रगड़ेंगे और ये क्लीन हो जाएगा और वापस अपनी नॉर्मल फॉर्म में आ जाएगा। तो और ये मुझे इसलिए अच्छा लगता है कि ये आराम से 3-4 महीने चल जाता है, और मेरे तो आराम से 2 महीने चलता है, क्योंकि मेरे तो ज़्यादा ही बच्चे हैं तो पोंछने में ज़्यादा यूज़ में आता है, और मैं जनरली ज़्यादातर ऐसे ही पोंछे यूज़ में लेती हूँ। तो फ्रेंड्स बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। और हाँ, जब जो ये इसकी से जो हमने ये निकाली है ना,
फ्रेंड्स इसका भी हम बहुत अच्छे से यूज़ में ले सकते हैं। ये 2 निकल गई, 2 निकलने के बाद इनको आप अच्छे से ऐसे वापस उसे टाई करके बीच में से आप अपने बर्तनों को अच्छे से रगड़ के साफ़ कर सकते हैं। बिलीव मी फ्रेंड्स, चाहे साबुन हो चाहे लिक्विड हो बर्तन धोने का, ये बहुत अच्छे से साफ़ करते हैं। मेरे को ये पॉलीथीन बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मुझे लगा कि मुझे आप लोगों से शेयर करना चाहिए। अगर मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो आप शेयर करें अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ, लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें। ओके, बाय।